औदुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, मैं हूँ आपका मेज़बान और आपका दोस्त असद अलीम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। आज हम Z की साउंड सीखेंगे। जी की आवाज है ज। जू चिड़ियाघर। झील जोश। ज़ेब्रा गौरखर। जोन हल्का। इलाका। जिंक जस्त। जूम गौर से देखना।